हे गाइस, वेलकम टू कॉम्पिटिटिव पाठशाला। तो कैसे हैं आप सभी लोग। तो फ्रेंड्स, CHSL 2018 का जो स्किल टेस्ट होने वाला था, जो कि शेड्यूल किया गया था आपका 4 अप्रैल से लेकर 12 अप्रैल के बीच में, तो उसको पोस्टपोन कर दिया गया है। जो भी सारे सिचुएशन है आप खुद ही देख सकते हैं, कोरोना वायरस के कारण कितनी महामारी बची है, तो उसके कारण एग्ज़ाम को अभी डिले कर दिया गया है, पोस्टपोन कर दिया गया है। और सिचुएशन कंट्रोल में आता ही आशा है कि जल्दी इसको फिर से रीशेड्यूल किया जाएगा, कंडक्ट करवाया जाएगा। तब तक आप लोग अपनी टाइपिंग प्रैक्टिस करते रहिए। और ये इनर रीजन पे ये आपको PDF मिल जाएगी इसकी। और ऐसा नहीं है कि एक ही रीजन का जो एग्ज़ाम है, स्किल टेस्ट जो है वो पोस्टपोन हुआ है, सभी रीजन के हो गए। ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको ये नहीं मिलेगा PDF, ठीक है। आप इनर रीजन पे जाके चेक कर सकते हैं, या फिर इसके अलावा टेलीग्राम पे मैं ये डाल दूँगा ये PDF, आप वहाँ से भी आप कलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यही इन्फॉर्मेशन थी जो कि आप लोग से शेयर करनी थी। वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, ताकि जो भी सारे एस्पिरेंट हैं उनको पता चल जाए। और जिस तरह के हालात हैं देश में, आप देख सकते हैं कोरोना वायरस के कारण, तो ज़्यादा से ज़्यादा अगर हो सके तो आप घर में ही रहिए, बाहर मत निकलिए, ठीक है। बाहर निकल रहे तो कम से कम मास्क या फिर जो भी सारे सेफ्टी रूल्स वगैरह हैं जो गवर्नमेंट द्वारा इम्प्लीमेंट किए जा रहे हैं, तो उसको ज़रूर मानिए। और ज़्यादा बेहतर होगा आप घर में ही रहिए, क्योंकि बहुत सारे शहर हैं जो कि लॉकडाउन कर दिए गए हैं, बहुत सारे स्टेट्स वगैरह, ठीक है। तो ज़्यादा बेटर होगा कि आप घर में ही रहेंगे। टाइपिंग प्रैक्टिस कीजिए, टाइपिंग जिनका अगर नहीं हो पाया है टाइपिंग प्रैक्टिस अच्छे से, तो वो लोग अपना स्पीड बढ़ाएं, ठीक है। और कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके पूछ सकते हैं फ्रेंड्स। तो अभी तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड डोंट फॉरगेट टू शेयर एंड सब्सक्राइब।